everyone, this is Neha. Welcome back on my YouTube channel Aim High Tutorials English. Friends, today I am present with a poem from the English NCERT Standard 9th Beehive book. The title of the poem is The Road Not Taken. This poem has been composed by a well known American poet, Robert Frost. He was born on 26th of March in year 1874 in San Francisco, California. He was awarded with the Pulitzer Prize and American Academy of Arts and Letters Gold Medal. He was a well known and popular poet of his times, and even today he is a popular poet. He died on 29th of January in 1963 in Boston. So these were a few facts about the composer of the poem. This poem, The Road Not Taken, was composed by Robert Frost on one of his friend's request. Earlier, this poem was just a common poem composed by him, but later it became a very famous poem, and we can come to know the popularity of this poem that this has been given in our syllabus to read and to understand what it says. So let's start. This well known poem is about making choices and the choices that shape us. ये कविता जो है वो इस बारे में है कि हम अपने लिए किस तरह के चॉइसेस रखते हैं, हम अपने लिए क्या चुनते हैं और वो जो हमारा चुनना होता है, जिन ऑप्शंस को हम चुनते हैं वो हमें कैसा बनाते हैं. रॉबर्ट फ्रॉस्ट इज़ एन अमेरिकन पोइट हु राइट्स सिंपली बट इंसाइटफुली. रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक अमेरिकन पोइट हैं जो लिखते तो बहुत ही सिंपल हैं, लेकिन उनके लिखने में जो गहराई है वो अलग है, अतुलनीय है. अबाउट कॉमन ऑर्डिनरी एक्सपीरियंसेस, और वो जो कुछ भी लिखते हैं वो हमारे सामान्य जीवन के अनुभवों पे ही आधारित होता है. तो चलिए इस पोएम को पढ़ते हैं और समझते हैं कि इसका मतलब क्या है, ये हमें क्या आइडिया देता है. टू रोड्स डाइवर्स्ड इन a yellow wood, and sorry I could not travel both, and be one traveler. Long I stood and looked down one as far as I could, to where it bent in the undergrowth. मेरे सामने दो रास्ते हैं जो कि पीले जंगल की तरफ जाते हैं. यहाँ पीले जंगल का मतलब ये हो सकता है कि हो सकता है ये ऑटम सीज़न हो, पतझड़ का मौसम है जिसकी वजह से पेड़ों के पत्ते पीले पड़ गए हैं और जंगल पीला दिखाई दे रहा है. फ्रेंड्स, सबसे पहली बात तो ये कि किसी भी पोएम को जब हम पढ़ते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, तो पोएम का हमेशा लिटरल मीनिंग नहीं होता है, डायरेक्ट मीनिंग नहीं होता है, हिडन मीनिंग होता है. तो हमारा लाइफ जो है, हमारी लाइफ में भी बहुत सारे ऐसे पाथ्स आते हैं जहाँ डाइवर्जन हमें देखने को मिलता है, लेकिन उन डाइवर्जन्स के बाद भी हमें किसी एक को ही चुनना होता है, क्योंकि हम हर रास्ते पे एक साथ तो नहीं चल सकते. ठीक उसी तरह से ये जो पोएट है, उनका कहना है कि जंगल की तरफ जा रहे दो रास्ते हैं, लेकिन मैं उनमें से किसी एक पे ही जा सकता हूँ. मैं एक यात्री हूँ और दोनों पे नहीं जा सकता. लेकिन फिर भी, क्योंकि एक यात्री हूँ, यात्री होने के नाते मेरे अंदर एक जिज्ञासा है, जिसकी वजह से मैंने दूसरे रास्ते को चुन तो लिया है, लेकिन फिर भी मैं पहले रास्ते को तब तक देखता हूँ जब तक कि आगे जाकर वो कहीं मुड़ नहीं जाती है और फिर उसके आगे मुझे दिखाई नहीं देती है. Then took the other, just as fair, and having perhaps the better claim, because it was grassy and wanted wear. Though as for that the passing there had warned them, really about the same. मैंने दूसरा रास्ता ले लिया था और मैंने सोचा कि मेरा जो चुनाव है, जो मैंने चुना है, वो सही है. शायद क्योंकि इस रास्ते पे पहले कभी नहीं कोई गया था, इसीलिए इस रास्ते में घास है और सब कुछ वैसे का वैसे ही पड़ा है, मान लो वहाँ पे कभी किसी ने एक कदम भी नहीं रखा है. बहुत बार हमारे जीवन में भी ऐसा होता है कि हम किसी रास्ते पे चलते हैं, हमें उन रास्तों पे चलने के लिए किसी भी एक्सपीरियंस के बारे में कुछ नहीं पता होता है, ना हमें वो एक्सपीरियंस किसी से मिला होता है, लेकिन फिर भी हम ऐसे चॉइसेस बनाते हैं क्योंकि हमें चैलेंजेस लेना पसंद होता है. उसी तरह से ये पोएट जो हैं, ये भी जब उस रास्ते पे चल देते हैं तो वो सिर्फ इस बात से खुश हैं कि इस रास्ते पे कोई नहीं गया है, तो मैं पहला और ऐसा अकेला अभी तक हूँ जो इस रास्ते पे जा रहा है. इसमें आने वाली कठिनाइयों से
उन कठिनाइयों से कुछ सीखूंगा, उनसे अनुभव प्राप्त करूंगा। And both that morning equally lay in leaves, no step had trodden black. Oh, I kept the first for another day. Yet, knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. मैंने दोनों रास्ते मेरे लिए एक ही जैसे थे, एक बराबर थे, क्योंकि मैं उन दोनों में से किसी पे पहले नहीं गया था। लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैंने पहला रास्ता जो छोड़ दिया, मैंने दूसरे को चुन लिया है, तो ये पहला रास्ता जो मेरा है, जिसे मैंने छोड़ा है, उससे मैं किसी दूसरे दिन उस पे मैं ट्रैवल करूँगा, दूसरे दिन उस रास्ते पे मैं जाऊँगा। और जिस तरह से मैं जिस रास्ते पे हूँ, ये जिस तरह से मुड़ रहा है, मुझे नहीं पता कि मैं कहाँ जाऊँगा। और मुझे इस बात में भी संदेह है कि क्या मैं कभी वापस लौट के आऊँगा, क्योंकि जब मैं लौट के अगर आता हूँ, तभी मैं पहले रास्ते पे जा सकता हूँ, अदरवाइज़ नहीं जा सकता हूँ। आई शैल बी टेलिंग दिस विद अ साई, somewhere ages and ages hence. Two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. मैं एक आह भरते हुए खुद से कहता हूँ कि शायद पीढ़ियाँ बीत जाएंगी, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं होगा। दो रास्ते हैं जो जंगल की तरफ लेके जाते हैं, लेकिन दोनों रास्तों में से मैंने किसी एक को चुना है, और वो वही रास्ता है जिस पे पहले कभी कोई नहीं चला है। और यही वो बात है जो एक डिफरेंस बनाती है, एक भिन्नता ले आती है मेरे और दूसरे लोगों के बीच में। देखिए, इस पोएम में ये जो सिंपल वर्ड्स यूज़ किए गए हैं, एक जंगल को दिखाया गया है। ये जंगल एक्चुअली क्या है, हमारी ही लाइफ है। हमारे लाइफ में भी इस तरह के बहुत सारे रास्ते आते हैं, हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। देन वी आर इन अ डायलेमा टू विच वे वी हैव टू गो, टू विच ऑप्शन वी नीड टू ऑप्ट। हमें किस ऑप्शन को चॉइस करना है, किसे छोड़ना है, दैट इज़ अ वेरी टफ सिचुएशन फॉर अस टू डिसाइड। बट वेन एवर वी हैव टेकन अ डिसीजन, वेदर दैट इज़ अ डिफ़िकल्ट वन और ईजी वन, रास्ता आपने जो भी चुना हो, वो डिफ़िकल्ट हो या ईजी हो, अब उससे हम लौट नहीं सकते हैं। अगर लौटते हैं तो बहुत समय निकल जाता है। अगर लौटना संभव है तो लौट के हमें ठीक कर लेना चाहिए। अदरवाइज़ हम जिस रास्ते पे हैं, जिस चीज़ को कर रहे हैं, हमें उसे बेहतर तरीके से करना चाहिए और उसे अच्छा बनाने की कोशिश करनी चाहिए। सिर्फ फेलियर मान लेने से, हुआ मान लेने से, ऐसा सोचने से हम असल में फ़ेल हो जाते हैं। बहुत बार ऐसी बातें होती हैं, ऐसी रास्ते होते हैं, मुश्किलें होती हैं, लेकिन फिर भी रास्ता निकल ही आता है जब हम प्रयास करते हैं। आई होप कि ये एक्सप्लेनेशन क्लियर होगा, समझ में आया होगा। इफ़ यू हैव एनी प्रॉब्लम, यू कैन लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। आई एम देयर टू हेल्प यू। Thank you very much. If you like my videos, my explanation, please share it to your friends and subscribe my channel. Thank you and have a great day.